वेलकम दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे होम थिएटर रिपेयर कैसे करते हैं। ये हमारे पास इंटेक्स कंपनी का होम थिएटर है। इसमें ओनली बेस बज रहा है, ट्यूटर नहीं बज रहा है। आपको हम बजा कर दिखा देते हैं। अभी आप देख सकते हैं ओनली बेस बज रहा है, ट्यूटर नहीं बज रहा है। आप देख सकते हैं। तो इसको बंद कर लेंगे पहले म्यूजिक को। जैसे आप देख सकते हैं, इसको बंद कर लेंगे पहले। इधर से स्विच निकाल लेंगे, इसके बाद इसको भी निकाल लेंगे। उसके बाद इसको ओपनिंग करेंगे पीछे से। देखो सभी स्क्रू को निकाल लेंगे। इस स्क्रू को निकालने के बाद आपको हम दिखाते हैं क्या क्या प्रॉब्लम है। इस स्क्रू को हमने निकाल लिया। अब इसको ओपन कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। ओपन कर लेंगे। उसके बाद ये सभी वायर को निकालेंगे एक करके। देखते हैं प्रॉब्लम क्या है। सभी लॉक लगा उसको निकाल लेंगे एक एक करके। पूरे लॉक को निकालेंगे पहले। हमने सभी वायर को निकाल लिया है। आप देख सकते हैं इधर हमारा ये इधर का जो आईसी है, ट्यूटर वाला आईसी, वो जल चुका है। और ये पूरे तरीके से जला नहीं, लेकिन ये भी जलने वाला है। इसीलिए हमारा जो ट्यूटर है वर्क नहीं कर रहा है। तो इस नट को निकालेंगे इस तरह। इसको हमने पूरी तरीके से अलग कर लिया है। अब इसको निकालेंगे, ये वाला आईसी और अपने ये वाला आईसी, दोनों आईसी को निकालेंगे, इसको और इसको। आप देख सकते हैं, इसको और इसको निकालेंगे दोनों आईसी को। उसके बाद दिखाते हैं निकाल के आपको। इसको भी अलग करेंगे, जो हमारा एल्यूमिनियम का है उसको, जो हीट होता है उसके लिए लगाए रहते हैं इसको भी अलग कर लेंगे। इसको निकालेंगे पहले। इसके जितने भी ये है इसको लगाए, आप देख सकते हैं, उसको निकाल लेंगे। इसको हमने पूरी तरीके से अलग कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब इस आईसी एक और आईसी बचे, उसको भी हम रिमूव कर लेंगे। जो ये वाला है ट्यूटर का, उसको भी रिमूव करके आपको हम दिखाते हैं। हमने ये वाला आईसी भी को निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितना आईसी लगा है। नंबर तो नहीं दिख रहा है, ये देख सकते हैं। इधर 20-30 नंबर का आईसी लगा है, ध्यान से देखेंगे। ये 20-30 नंबर का आईसी है। हमारे पास न्यू 20-30 नंबर का आईसी है। ये हमारे पास अवेलेबल है 20-30 नंबर का ये कुछ आईसी, जिसको हम इसमें लगाने वाले हैं। उसके बाद हम आपको चेक करके दिखाएंगे कि हमारा जो ट्यूटर नहीं चल रहा था वो चलता है कि नहीं चलता है। ये दोनों आईसी को हम लगा लेंगे, इधर और इधर दोनों साइड। हम आपको लगा कर दिखाते हैं किस प्रकार लगाते हैं। ये जो इस प्रकार लगाएंगे, इस टाइप से। तो देखते हैं पीछे को पहले अच्छे से साफ कर लेंगे। लगा लिया है, इधर भी सोल्डर कर लेंगे। देख सकते हैं आप, दोनों आईसी लगा लेंगे, इधर सोल्डर कर लेंगे दोनों साइड, इधर और इधर दोनों साइड सोल्डर कर लेंगे। हमने दोनों आईसी को लगा लिया है। इधर को साफ कर लेंगे हमें थिनर की मदद से। हमने थिनर लगा लिया, इसको ब्रश की मदद से कुछ इस प्रकार से साफ कर लेंगे। अब उसके बाद इसमें हम इधर हीटिंग पेस्ट लगा लेंगे, इधर तीनों जगह आईसी के पीछे में। उसके बाद फिट करेंगे। आपको हम फिट करके दिखाते हैं। कुछ इस प्रकार से इसको फिट करेंगे, इस प्रकार से। पहले हीटिंग लगा लेंगे, हीटिंग पेस्ट इसमें। हमने इसमें पेस्ट लगा लिया दोस्तों। अब इसको हमने इसमें इधर फिट कर लेंगे, इसमें कुछ इस प्रकार से। हम आपको फिट करके दिखाते हैं। कुछ इस प्रकार से फिट कर लेंगे। उसके बाद सभी स्क्रू को लगा लेंगे एक एक करके। कोई साइड लगा लेंगे, उसके बाद अच्छे से टाइट कर लेंगे। दोनों को हमने टाइट कर लिया। उसके बाद इसको इस प्रकार से कुछ इस प्रकार से फिट कर लेंगे इसमें। इस प्रकार से इसमें लगा लेंगे। दोनों स्क्रू फिट कर लेंगे इसको मदद से।
इसको भी कस लेंगे। फुल टाइट हो गए। इसके बाद इसको फिट कर लेंगे इस प्रकार से। इस वायर को लगा लेंगे। लगा लिए हमने। देखते हैं सभी स्क्रू को लगा लेंगे। इसको सभी स्क्रू को टाइट कर लिया हमने। अब आपको हम बताते हैं टेस्ट करके कि वर्क करता है कि नहीं करता है। लगा लेंगे इसको। हमने इसको कनेक्ट कर लिया है पीछे से ट्विटर को। अब आपको हम साउंड टेस्ट करके दिखाते हैं। इधर से प्ले करेंगे, इधर से म्यूजिक, और आप देख सकते हैं हमारा ट्विटर वर्क करने लगा। कितनी अच्छे से वर्क कर रहा है। दूसरे पे भी दिखा देते हैं आपको हम, इधर चेंज करके। ये इसमें भी चल रहा है और इसमें भी दिखा देते हैं। इसमें चल रहा है और इसमें भी चल रहा है। इस वापस इसमें लगाएंगे।